आपको दिखाते हैं इसको असेंबल कैसे करते हैं। अनबॉक्स करते ही सबसे पहले हमें ऊपर मिलती है लाइट, वारंटी कार्ड, डाउनलोड और रिमोट। उसके बाद हमें नीचे मिलती है मोटर, कैनोपी, साइकिल किट, स्क्रू वगैरह और इसमें होते हैं ब्लेड। अब असेंबलिंग में सबसे मेन पार्ट आता है हमारा ब्लेड असेंबल करने का। और ब्लेड में हमारा लिखा हुआ है कि दिस साइड अप, इस वाली साइड को हमें ऊपर की तरफ रखना है, फिर ब्लेड को टाइट करना है एक साइड करके ताकि बबलिंग ना मारे। ब्लेड असेंबल करने के बाद हमारा कुछ ऐसा हो जाएगा। अब हमें इसमें लगानी है लाइट। लाइट लगाने के लिए हमारा वायर दे रखी है, इसमें कनेक्ट कर देंगे हम। लाइट की वायर कनेक्ट करने के बाद इसमें स्क्रूज हैं, होल दिए हुए हैं स्क्रूज के, इसमें स्क्रू टाइट कर देने हैं लाइट के। तो अब हमारा यहाँ तक ब्लेड और लाइट इंस्टॉल हो चुके हैं। आप देख सकते हैं स्क्रू लगा दिए गए हैं यहाँ पे लाइट के। अब हम आपको दिखाते हैं कैनोपी कैसे इंस्टॉल करनी है। ये है हमारी डाउनलोड। डाउनलोड में जो 2 होल है जिस तरफ, वो वाली साइड हमारी नीचे की तरफ आएगी मोटर की साइड पे। ये नीचे आके ये नेट लगाना है इसमें डाउनलोड में। डाउनलोड में हमें नेट लगा के नेट टाइट कर देना है। उसके बाद ये साइड में हमें 2 स्क्रूज दिए हुए हैं, सेफ्टी स्क्रू, इनको टाइट कर देना है स्क्रू ड्राइवर से अच्छे से। उसके बाद हमें ये ऊपर से कवर कर देना है, इससे स्क्रू वगैरह हमारे कुछ विजिबल नहीं होंगे। उसके ऊपर हमें कैनोपी इंस्टॉल कर देनी है। कैनोपी इंस्टॉल करने के बाद ऊपर हमें साइकिल किट इंस्टॉल कर देनी है और इसको अच्छे से टाइट कर देना है। अब आती है हमारे पास पीसीबी। तो पीसीबी में हमारे पास 3 कनेक्शंस है। एक है पीसीबी का, एक है लाइट का और एक है हमारी मेन जो सप्लाई आती है उसके लिए। जो हमारा बड़ा वाला है वो हमारा पीसीबी का है, उसको हम पीसीबी में कनेक्ट कर देंगे। है हमारा लाइट का। पीसीबी असेंबल करने के बाद इसमें हमें इसको कैनोपी में रख देना है। फैन इंस्टॉल करने के बाद में लास्ट में हमें एलईडी लाइट का कवर को इंस्टॉल कर देना है। इसको ऐसे करके बस घुमाना है और ये हमारा इंस्टॉल हो गया है फैन। ये हमारा कंप्लीट फैन इंस्टॉल हो गया है एयर फ्लो मॉडल। ये हमारा फैन स्टार्टिंग कंडीशन में है। Sinotronics, defining the rotation.